मैं हूं केतन चावड़ा। आज हम बात करेंगे ओल्ड एज प्रॉब्लम्स के बारे में। आज का हमारा टॉपिक है कफ, जिसे हम हिंदी में खांसी भी कहते हैं। अगर आपको यह तकलीफ है तो इसका बहुत ही आसान सा इलाज है। कफ, जिसे हिंदी में खांसी भी कहते हैं। अगर आपको सूखी खांसी है जिसमें बलगम नहीं आता, उसे ड्राई कफ कहते हैं। अगर आपको यह तकलीफ है तो इसके लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है, जिसके दो साइड है, येलो और व्हाइट, और आपके लेफ्ट हैंड साइड के फ्रंट साइड पे LU10 पॉइंट पे मैग्नेट का व्हाइट साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और येलो साइड आपकी तरफ रहेगा। अगर आपको वेट कफ है जिसे खांसी के साथ बलगम भी आता है, अगर आपको यह तकलीफ है तो इसके लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है, जिसके दो साइड है, येलो और व्हाइट, और आपके लेफ्ट हैंड साइड के फ्रंट साइड पे LU5 पॉइंट पे मैग्नेट का व्हाइट साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और येलो साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी ट्रीटमेंट वीडियोस के लिए हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।